तो ये हमारे कुछ बाकी एक मोर वगैरह और कुछ असील मुर्गियाँ वगैरह हैं। ये देखें आप माशाल्लाह से। तो इन्हें दाना वगैरह हमने डाल दिया है और एक ये हैं और बाकी ये दो हैं। तो आपको करीब से वीडियो दिखाते हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये वीडियो करीब से जितनी कवर हो सके। तो उम्मीद करता हूँ कि ये अच्छी वीडियो शूट होगी इंशाल्लाह। तो अभी मैं थोड़ा सा दूर जा रहा हूँ क्योंकि ये मुझसे थोड़ा सा डर रहे हैं। तो आप इंजॉय कीजिए।